सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब दा स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री च। ते अज मैं तुहानू जिहदे मैं तुहानू सिखा रही हाँ ओरियो शेक। ते ओरियो शेक आपां घर के बनावांगे, आप वेखिए। ओरियो शेक बनाने वास्ते सानू चाहिए वनीला आइसक्रीम, ओरियो दे बिस्कुट ते स्टिक्स मैं गार्निश करने वास्ते लवांगी। चीनी चाहिए सानू टेस्ट के अकॉर्डिंग। दुध लवांगी, मैं 2-2 गिलास बनावांगी आइसक्रीम। 1.5 गिलास मैं दुध लवांगी। बिस्कुट लवांगे आप ये वास्ते थोड़े जे हाथ नाल मैश कर देंगे। 2 स्कूप मैं ये आइसक्रीम दे पावांगी। वनीला आइसक्रीम ही यूज़ करनी, चॉकलेट आइसक्रीम नहीं यूज़ करनी क्योंकि चॉकलेट का स्वाद पहले ही ऑलरेडी है। थोड़ी जी मैं चीनी पावांगी क्योंकि बिस्कुट भी मिठे ने तो आइसक्रीम भी मिठी है। थोड़ी जी चीनी तो भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग वादिया घट कर लेना। और मैं स्टार्ट कर रही हूँ। 2-3 मिनट ही चलाना पड़ेगा, कोई ज़्यादा देर नहीं चलाना है। पहले तो बच्चे को पसंद आता है, आजकल बड़े भी काफ़ी पसंद कर रहे हैं ओरियो शेक को क्योंकि बहुत पीने बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। होटल्स वगैरह में भी आजकल काफ़ी डिमांड पे है ओरियो शेक। जे तुहानू मेरी वीडियो पसंद आई लाइक करो, शेयर करो, नाले कमेंट करो। कमेंट करके मैं जरूर दसना कि जो तो ये ओरियो शेक मेरे स्टाइल ना घरे बनाया तो किस तरह का बनया। जेडे मेरे व्यूवर हाले तक मैंने व्यू ही दे रहे हैं, मैं उन्होंने दोबारा रिक्वेस्ट करांगी कि प्लीज़ तुम मेरे चैनल को जरूर सबसक्राइब करो, नाले बैल आइकन प्रेस करो ताकि नवी वीडियो का नोटिफिकेशन तुहानू मिल सके। तुसीं मेरे ना फेसबुक पर भी ज्वाइन हो सकते हो तो इंस्टाग्राम पर भी मैंने ज्वाइन कर सकते हो, तो तुसीं मैसेंजर पर मैनू मैसेज कर सकते हो। थैंक यू।